क्या आप भी खांसी और गले की खराश से परेशान हैं? सिर्फ 2 मिनट का घरेलू नुस्खा आजमाइए। 1 चम्मच शहद लें, उसमें 1 चुटकी हल्दी डालें और 2-3 बूंद अदरक का रस मिलाएं। इसे धीरे धीरे चाट लीजिए। शहद गले को शांत करता है, हल्दी बैक्टीरिया से लड़ती है और अदरक खांसी की जकड़न खोलता है। ये नुस्खा बच्चों और बड़ों दोनों के लिए सुरक्षित है। ऐसे ही आसान हेल्थ टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें हेल्थ एक्सप्रेस हिंदी।